कब्रिस्तान में भरा पानी पंप से निकलवाया। बारिश में नाले के बंद होने के कारण ओवरफ्लो होने की वजह से एक कब्रिस्तान में जलभराव हो गया। वहीं जनपद रामपुर में मामले की जानकारी के बाद तमाम लोग एकत्रित हो गए। लोगों का आरोप था कि जलभराव होने की वजह से शव तैरने लगे। हालांकि सूचना मिलते ही नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी मौके पर आ गए, जहां उन्होंने पंप की मदद से पानी को निकलवाया। वहीं शुक्रवार रात से शुरू हुई तेज़ बारिश शनिवार को दोपहर तक जारी रही। इससे शहर के तमाम इलाकों से जलभराव की शिकायतें आ रही थी। नाला ओवरफ्लो एवं कब्रिस्तान से जल निकासी न होने की वजह से नगर में एक कब्रिस्तान में पानी भर गया, जिस पर वहां पर मुतवल्ली व कुछ लोगों की भीड़ लग गई। लोगों ने जलभराव के कारण कब्र में शव तैरने का आरोप लगाया है। कुछ देर बाद सूचना मिलते ही नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी डॉक्टर इंदुशेखर मिश्रा भी मौके पर पहुंच गए। उन्होंने पंप के सहारे पानी निकलवाया। देखा तो शव तो नहीं थे, लेकिन पन्नियां तैर रही थी। ईओ डॉक्टर इंदुशेखर मिश्रा, कब्रिस्तान की जल निकासी बंद होने की वजह से पानी भर गया था। कब्रिस्तान की जल निकासी खुलवा दी है और पानी भी निकलवा दिया है। हमें भी शव तैरने की जानकारी मिली थी, लेकिन वहाँ सिर्फ पन्नियाँ थी। शव निकलने की बात गलत है। ये आज जो है अचानक भारी वर्षा प्री मानसून बारिश की वजह से हमारे यहाँ सभी नालियों की जो कैपेसिटी थी उससे ज़्यादा पानी हो गया, जिसकी वजह से ओवरफ्लो हो गया। इसी दरमियान एक जगह पर किसी अज्ञात तत्वों द्वारा यहाँ पर हट्टी लगा दी गई थी नाली में, जिसकी वजह से कब्रिस्तान और मस्जिद है यहाँ पर पानी भर गया था। जैसे ही मुझे संज्ञान हुआ 11 साढ़े 11 बजे मैं अपनी जेसीबी, अपने इंस्पेक्टर और अपने जलकल विभाग के लोगों के साथ पहुंचा। उस हट्टी को मैंने तत्काल हटवा दिया है, लेकिन फिर आगे मुझे सूचना मिली कि जो बड़ा मेन नाला ड्रेन है वहाँ एक पेड़ जो नाले के किनारे पे था वो गिर गया, जिसकी वजह से पानी अवरुद्ध हो रहा है। इसको भी नाले हैं इस वक्त शहर में 84 नाले। कितने लोगों की नालों की सफाई हो चुकी है? हमारे लगभग 52 नालों की चली झाड़ सफाई हो चुकी है। पालिका में तो पानी खड़ा हुआ है, लोगों का दिक्कत आ रही है। नहीं, देखिए वो जब पानी का ड्रेन बाहर खींचेगा तभी जाएगा। नाली हमारी दोनों चलती है और अपने मानक के हिसाब से वो चलती है। आपके नगर पालिका प्रशासन का दावा है कि नगर पालिका बिल्कुल नाले जो है बिल्कुल ठीक है। ठीक है, जाके चीज़ें देख लो, आप जाके बिल्कुल ओवरफ्लो चल रहा है वहाँ पर। ओवरफ्लो बारिश खत्म होने से अगर 3 घंटे तक पानी रहता है तो उसको हम जलभराव की स्थिति मानते हैं। अभी बारिश बंद हुए 1 घंटा हुआ है और काफ़ी पानी कम हो गया है। मुझे उम्मीद है कि 1 घंटे के अंदर पूरा पानी खत्म हो। ठीक है। सुबह यहाँ के मुतवल्लिदा ने बताया मेरी बीवी यहाँ दफन है, मेरे वालिद यहाँ पे है, मेरा ख़ानदान यहाँ दफन है। जब मैं आया जहाँ पूरा पानी भरा था, डेड बॉडी ऊपर तैर रही। हमने चेयरमैन को टेलीफोन किया, ईओ साहब को करा, इंस्पेक्टर को करा, किसी का एक इंस्पेक्टर टेलीफोन मिला था तो उन्होंने पानी पड़ा क्या कराएं। जबकि असल वजह यह है यहाँ पर जल वो सीवर सिस्टम हुआ था, माला टाकी हुआ, उन्होंने यहाँ पर बना दिया ओवर, वहाँ पानी हुआ और रास्ते में अड्डी है। आज तक हमें इतना टाइम हो गया, आज तक पानी नहीं आया। मस्जिद तो बना लेटरीन तक घुस गई, गेट पार्टी ऊपर आ गई। नहीं किसी ने बराबर हमारे SDM साहब रहते, इनका मकान है, इन्होंने कोशिश करी है इनकी वजह से के लिए जो भी करे। अब थोड़ा यहाँ पानी निकला है। कितनी डेड बॉडियों पर आई हैं? 3 डेड बॉडी देखिए आप सामने वो तो अब क्या हालात हैं यहाँ पर? अब इन्होंने SDM साहब यहाँ पानी लगाया, कह रहे हैं तो थोड़ा पानी कम हुआ है और मस्जिद का मजा के पानी का हमें सिर्फ 5-6 7 बजे से पूछे रहे, हम यहीं पर ही। तो कोई नहीं आया ना कहीं।